नमस्कार दोस्तों, आज हम आप सभी को नस्य क्रिया के बारे में बताएंगे। नस्य क्रिया जो होती है वो पंचकर्म के अंदर, पंचकर्म चिकित्सा के अंदर की जाती है। इस क्रिया के अंदर हम सबसे पहले तो फेस पर हल्के तेल की मसाज करते हैं, इससे स्नेहन हो जाता है। उसके बाद में अणु तेल या भिन्न भिन्न औषध तेलों का रोग के अनुसार हम चयन करते हैं और ड्रॉपर के माध्यम से अणु तेल को दोनों नासा रंध्रों के अंदर हम दो दो बूंद डालते हैं या रोग के अनुसार उसका निर्धारण करते हैं। इस जो क्रिया है इसका बहुत ही महत्व है। सिर के सभी रोग, समस्त रोग, स्ट्रेस आदि, तनाव आदि या फिर नासा के जो भी रोग हैं उनमें बहुत लाभकारी होता है। आयुर्वेद में माना गया है नासा ही शिरोद्वारम, नाक जो है वो सिर का द्वार है। इस द्वार को शुद्ध कर दें और सभी रोगों से मुक्ति पाएं। नमस्कार।